अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करने वाले हैं इस तरह के वेदर में बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले ऑप्शन के बारे में, जिसका नाम है एयर ड्राई। जो कि आजकल के हालात में जैसे धुंध पड़ रही है, बाहर धूप नहीं निकल रही और कपड़े सूख नहीं रहे, और बच्चों के कपड़े ख़ास तौर पर हमें बहुत जल्दी चाहिए होते हैं क्योंकि इतने कपड़े होते नहीं और बच्चे जल्दी जल्दी ख़राब कर लेते हैं, और हमें चाहिए होते हैं जल्दी जल्दी उनके नीचे पजामे निकरे जो हम डबल डबल करके उनको इस वेदर में पहना सकें। तो यहाँ पे मैं आपको एयर ड्राई के सारे फ़ायदे बताऊंगी, साथ इसके नुकसान बताऊंगी, और साथ में आपको बहुत सारे अहम टिप्स देने वाली हूँ जिनको फॉलो करने के लिए आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है। अच्छा, यहाँ पे मेरी मशीन में ये ऑप्शन 30 मिनट का है, लेकिन बहुत सारी ऐसी मशीन्स भी हैं जिनमें ये ऑप्शन एक एक घंटे का है, और एक घंटा बहुत ज़्यादा होता है। तो उस सूरत में हम क्या कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। लेकिन ये देखें, यहाँ पे ये 30 मिनट का है तो मैं 30 मिनट मेरे लिए इनफ है। यहाँ पे एयर ड्रायर का ये ऑप्शन जो है वो हम ना तो उसको 30 से ऊपर कर सकते हैं ना उससे कम कर सकते हैं। इसी तरह जिनकी मशीनों में ये 1 घंटे का ऑप्शन है वो ना उसको कम कर सकती हैं और ना उसको बढ़ा सकती हैं। वो एक फिक्स ऑटोमेटिक ही ऑटो वॉशिंग मशीन में फिक्स होता है। बस एयर ड्रायर जो होता है ना, वो आप जो हमारे बर्फ़ानी इलाके हैं या हमारे जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं, मरी हो गया, या जिन इलाकों में धूप नहीं निकलती, तो वहाँ पे अगर कोई ऑटो वॉशिंग मशीन यूज़ कर रहा हो तो ये उन इलाकों के लिए बना है। इसमें हवा के ज़रिए कपड़े जो हैं वो सूखते हैं। जैसे कि आप समझ लें कि स्पिनर से ये थोड़ा सा ऊपर की चीज़ है कि स्पिनर में जिस मूवमेंट में टब घूमता है उससे ये थोड़ा सा ज़्यादा तेज़ी से घूमता है स्पिनर की निस्बत, इसी मशीन के स्पिनर की निस्बत। लेकिन आपने एक काम करना है, जब भी ये ऑप्शन आपकी मशीन में यूज़ हो रहा हो तो आपने इसको डिस्कनेक्ट नहीं करना है, इसको पावर ऑफ नहीं करना, इसको पॉज नहीं करना, और इसको पीछे से कोशिश करनी है कि आपके इलाके में लोड शेडिंग के दौरान भी आप ये ना ऑन करें। उस वक्त ही आप इसको ऑन करें जब आपको पता हो कि अब लाइट नहीं जानी। उसकी रीज़न ये है कि ये ऑप्शन बहुत तेज़ी से काम करता है। अगर आप इसको खुद से स्टॉप करेंगी तो टब जो है उसको एक झटका सा लगेगा बहुत ज़ोरदार किस्म का, और उससे आपकी मशीन के टब साइड पे लगने के और उसके साइड से नीचे बैठने के नुकसान होते हैं। तो आपने बिल्कुल इसको बस लगा के ऑन करके छोड़ देना है। जितना भी इसका टाइम है आपने उसके पूरा होने तक इसको बिल्कुल भी नहीं छेड़ना, खुद से इसके अंदर कुछ भी नहीं करना, ना रोकने की कोशिश करनी और ना इसको कोई और इशू करना है, ना बिजली का सर्किट इसके अंदर से ख़त्म होने देना है। अच्छा, अब मैं आ जाती हूँ वहाँ पे कि जिन बहनों की मशीनों में ये 1 घंटे का प्रोसेस है, वो 1 घंटा बहुत लंबा प्रोसेस है। लंबा प्रोसेस करके उसको ट्राई करने का इतना कोई फ़ायदा नहीं है। उससे बेहतर ऑप्शन फिर ये है कि वो आप चेंज तो कर नहीं सकती, जैसे कि मैंने बताया कि 1 घंटे को ना वो कम कर सकती है ना ज़्यादा। जैसे मैं इस 30 मिनट को नहीं कर सकती थी, तो वो क्या किया करें, उसके ऑप्शंस में जस्ट स्पिनर यूज़ किया करें। एक दफ़ा स्पिन करने के बाद, मतलब एक दफ़ा जो पूरा एक वॉशिंग साइकिल है वो चलने के बाद एक दफ़ा फिर स्पिनर लगा दिया, फिर उनको लगा कि और चाहिए तो और लगा दो। तो मोस्टली मशीनों में 7 से 9 मिनट तक का स्पिनर का टाइम होता है। तो इस तरह अगर वो 3 दफ़ा भी स्पिनर लगाएंगी ना तो ये आधा घंटा ही बन जाता है। मेरी मशीन में जैसे ये 9 मिनट का है तो ये 9 3 27, तो 27 मिनट का प्रोसेस बनेगा। तो आप इस तरीके से कपड़े अगर सुखा लेंगी ना तो आपको वो जो 1 घंटा ना बीच में रोकना है ना उसको कोई काम करना है, उस झंझट से आप बच जाएगी। तो ये देखें, अब ये खुद से जब रुकी है तो स्मूथली रुकी है। मैं अभी आपको ये चेक करके भी बता दूंगी कि कपड़ों की कंडीशन क्या है और इसके अंदर कितनी नमी है, और बिल्कुल ऑनेस्टली बताऊंगी कि कितने कपड़े खुश्क होते हैं। अच्छा, यहाँ पे ना ये जो स्पिनर से हम कपड़े ड्राई करते हैं ना, जैसे कि वॉशिंग के बाद रिंस के बाद स्पिनर जो ऑन होता है उससे कपड़े कम खुश्क होते हैं, मतलब कि उसमें अभी नमी बहुत ज़्यादा रहती है। लेकिन इसमें बहुत हद तक कपड़े स्पिन होके एयर ड्राई की निस्बत एयर ड्राई से मतलब खुश्क हो चुके होते हैं। ये काफ़ी सारे खुश्क हो चुके थे, लेकिन अगर मैं इनको अपने हाथों में लूँ तो ये ठंडे ठंडे कपड़े हैं, तो कम से कम मुझे इन्हें 10 से 20 मिनट फैलाना लाजमी पड़ेगा, इनको हवा लाजमी लगवानी पड़ेगी। लेकिन वो 10 से 20 मिनट ही होंगे, वो कोई इतने ज़्यादा मिनट नहीं होंगे। अगर हम इसको जस्ट स्पिनर ही करके रोक देते और एयर ड्रायर ना मैं यहाँ पे करती तो फिर इसने पूरा दिन ले जाना था। तब भी कपड़ों में इतनी नमी रहती है कि फिर वो पूरा दिन ले जाते हैं। लेकिन मुझे जो कि ये कपड़े अभी चाहिए तो फिर मुझे अब इनको एयर ड्राई करके सुखाना पड़ा। तो ये था इसका यूज़।